मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के सलाहकार संयम लोढ़ा का एक वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। वीडियो में संयम लोढ़ा एक मीटिंग के दौरान सोते हुए नजर आ रहे हैं। वीडियो वायरल होने के बाद भाजपा के लोढ़ा की चुटकी ली है। मीडिया रिपोर्टर्स के अनुसार गहलोत सरकार के 4 साल पूरे होने पर सरकार के विकास कार्य बताने के लिए कार्यक्रम रखा गया था। सिरोही जिला प्रभारी मंत्री महेंद्र चौधरी सरकार के 4 साल के विकास कार्यों को गिना रहे थे। सीएम गहलोत के सलाहकार और विधायक संयम लोढ़ा महेंद्र चौधरी के बगल में ही बैठे थे। कार्यक्रम के दौरान ही उन्हें नींद आ गई। वो मंत्री के बगल में बैठकर आराम से खर्राटे लेते रहे। जिले में 455 छूट प्रमाण पत्र जारी किए गए। जिले में 465 करोड़ निवेश प्राप्त व जिले में 4000 से अधिक रोजगार प्राप्त। खेल राशि 1000 लाख स्वीकृत, जिसकी लंबाई 12 किलोमीटर पूर्ण हो गई है और राशि 476.24 लाख रुपए वह कार्य प्रगतिरत है। बजट घोषणा 2021-22 में डामर सड़क को वंचित ग्राम पंचायतों को जोड़ना, मेजर रिपेयर, चौड़ाईकरण और सुदृढ़ीकरण